चापाकल मरम्मती दल पीएचईडी लोक स्वास्थ्य मंडल जमुई की तरफ से जो भी गांव में चापाकल है उनकी मरम्मत के लिए मिस्त्री को बिहार सरकार ने उनके अधिकारियों ने लगाया है। हम बात करेंगे यहाँ के जो मिस्त्री हैं, कहाँ कहाँ गए आप लोग आज? आपका नाम बताइए, आपका नाम क्या है? मेरा नाम सुरेश शर्मा हुआ जी नलकूप मिस्त्री। जी। और हम जो है मतलब बोड़वा पंचायत में दरियो मुसहरी में बनाए हैं 2 चापाकल, एक भेलबिंदा में बैजला पंचायत में बनाए हैं। आप लोग सिर्फ गांव की सेवा कर रहे हैं? जी। अभी नगर तो का आदेश आप लोगों को नहीं मिला? अभी आदेश तो नहीं मिला है, आदेश मिलने पर यहाँ भी बनेगा। जी। जी। आप अपने बारे में बताएं, क्या नाम है आपका? अंबिका प्रसाद सिंह। कहाँ कहाँ बनाए नल आज? बस एक ही साथ वहीं पर। सिर्फ ग्रामीण सेवा के लिए आप लोगों को बहाल किया गया है? जहाँ से शिकायत मिलेगी वहाँ का नल जाकर आप लोग मरम्मत करेंगे? ये वहाँ से ग्रामीण कंप्लेन करेगा या फिर मुखिया कंप्लेन करेगा? खुद जा रहे हैं।